एक बंदर रोज सांप को पेड़ से गिरने से बचाता था। एक दिन सांप ने बंदर को डसने की कोशिश की। बंदर ने कहा, दोस्ती में जहर नहीं होता। सांप को शर्मिंदगी हुई और उसने वादा किया कि अब किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बंदर और सांप पेड़ की एक शाखा पर बगल में बैठे हैं, धूप के नीचे शांति और समझ का क्षण साझा कर रहे हैं। जंगल का एक खूबसूरत दृश्य जिसमें बंदर और सांप अग्रभूमि में है, उनके नए दोस्ती को दर्शाते हुए रंगीन फूलों और हरियाली के बीच